2 of my trip, and we are at this cafe called the Wind View Cafe, and the view of the Hawa Mahal is of course very pretty. I'm gonna go inside of the Hawa Mahal today and check out what's there, so stay tuned. This is like one level of Hawa Mahal, and you can see the reflection. I mean, you can see the light coming through the colorful glasses. It just looks so pretty. You better get a photographer while coming to Jaipur, because all the places are so aesthetic, so eye pleasing. Okay, another very pretty level. Again with the colorful glasses. Okay, so that's the Isala Tower. That's the largest yantra of the Jantar Mantar, and that's the city palace. I am at the topmost level of the Hawa Mahal, and you can see the entire Jaipur behind me. हवा महल की ये दीवार रॉयल लेडीज के लिए बनाई गई थी, जिसमें बनाए हुए झरोखों की मदद से वो बाहरी दुनिया देख सकें, क्योंकि राजपुताना कल्चर में लेडीज अपने फेस को कवर करके ही रखती हैं और बाहरी दुनिया को नहीं दिखाती। It has got a lot of places from where you can see the outside world through these small little windows like this. Most of them are closed. But some of them are open, and you get a proper view of the outside over here. Hi! Almost done with the Hawa Mahal. Seen almost all of it, and now we're heading towards our property, Zostel. Just pick up our stuff and scooty, and I have got a company, so we both will be going together. हम निकले अपनी पहली अनएक्सप्लोर्ड डेस्टिनेशन ऑफ द डे की ओर, विच इज़ द गलता जी टेम्पल, और वहाँ जाते जाते हमें रास्ते में मिले कुछ बहुत ही सुंदर पिकॉक्स। ओके, सो वी वर हियर एट द गलता जी टेम्पल फॉर दिस कोन दैट यू सी राइट बिहाइंड. But it's not accessible for now due to COVID or something. But that's a very pretty place. Galta Ji एक ancient temple है जिसकी बहुत मान्यता है. यहाँ पर पहाड़ी के ऊपर से एक natural source से पानी की stream आके collect होती है, और उस कुंड में हर साल लोग दूर दूर से स्नान करने आते हैं. काफ़ी इन्फॉर्मेशन मुझे वहाँ के लोकल लोगों से मिली, जो कि काफ़ी हेल्पफुल थे, और उनसे मेरी दोस्ती भी हो गई. थैंक यू अंकल, थैंक यू ऐश्वर्या, दे रियली नाइस, दे हेल्प्ड अस अ लॉट विद अ लॉट ऑफ इन्फॉर्मेशन. बट करोगे क्या, इंसानियत होती तो कुछ दिल के लेके नहीं जाते. जस्ट अ लॉट ऑफ ह्यूमैनिटी. थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच, एंड नेक्स्ट टाइम यू विजिट देन यू कैन डायरेक्टली कांटेक्ट अस. श्योर, इट वाज रियली नाइस मीटिंग यू. थैंक यू, थैंक यू, बाय बाय बाय. Let's go. Back to our two wheeler, और हम निकल पड़े हैं सिसोदिया रानी के बाग की तरफ, जो कि जयपुर के महाराजा सवाई माधो सिंह जी का जन्म स्थान है, और ये बहुत ही खूबसूरत गार्डन है जो कि उनकी माता के नाम पे है, सिसोदिया रानी. We are here at the Sisodia Rani Bagh. Which is a very nice place. It's pretty huge, it's neat, it's a garden basically, but it has like a lot of Rajasthani touch. It's very pretty, and I'm definitely going to click some pretty Instagrammable pictures,
So if you wish to see those pictures, you can follow me on Instagram at my handle, which is the.roving.trick, and you'll find me there. Let's see what else you can do while you are in Sisodia Rani Bagh. शूटिंग हुई है ना श्रीदेवी की पिक्चर की चांदनी की, है ना? कंफर्म कर रही थी सामने जो है वो सामने वाला फोर्ट जो आप बता रहे हो, ओके. सो अपेरेंटली यहाँ पे चांदनी मूवी की शूटिंग हुई थी विद इन दिस वेरी प्लेस, सिसोदिया बाग. सिसोदिया बाग, सिसोदिया रानी का बाग, सॉरी. Parked our two-wheeler at the Albert Hall Museum, and now we're heading towards the Masala Chowk for some pet puja because we're really, really hungry. And entry ticket to enter the Masala Chowk, which is 10 rupees per head. I'm going to eat all the Rajasthani food today. This is dal bati churma, and this is churma, this is dal, and this is bati, and this is the pyaz kachori with some lassi. Here visiting the Albert Hall Museum, and we're about to go inside. I'm not sure about the camera thing, whether they'll allow it or not, but let's see. Thank you. Photography allowed hai kya? Mobile se na, ha, theek hai. Chale. एल्बर्ट हॉल म्यूजियम एक ब्रिटिश एरा का बहुत ही सुंदर पीस ऑफ आर्किटेक्चर है विद राजपूताना टच. यहाँ पर आपको एक रिच कलेक्शन ऑफ आर्टिफैक्ट्स देखने को मिलेगा, जैसे कॉइन्स, स्कल्पचर्स, पेंटिंग्स, कार्पेट्स और भी बहुत कुछ. यहाँ पर ना कि सिर्फ जयपुर की आर्ट बल्कि पूरी दुनिया से आए आर्ट पीस देखने को मिलते हैं. यहाँ का जो मेन अट्रैक्शन है वो एक इजिप्शियन ममी है. आप आर्ट में दिलचस्पी रखते हैं तो आपको ज़रूर इस जगह आना चाहिए. अनफॉर्चुनेटली रेनिंग इन जयपुर राइट नाउ, एंड तो बारिश के चलते हमें अपना नाहरगढ़ फोर्ट विजिट करने का प्लान स्किप करना पड़ा, क्योंकि नाहरगढ़ फोर्ट जाना जाता है अपने सुंदर सनसेट पॉइंट के लिए. उसके बाद हम गए एम्बर पैलेस, जो कि पार्ट ऑफ द प्लान था ही. एक्चुअली आई एम इन आमेर फोर्ट बिकॉज आई थॉट आमेर फोर्ट वुड बी क्लोज बाय 4:30, बट फॉर्चुनेटली इट डजंट. इट ओपन टिल 8 PM. आई थिंक पन्ना मीना का कुंड वुड बी शट बाय द टाइम वी रीच देयर, बट एट लीस्ट वी कैन कवर द आमेर फोर्ट टुडे. राजकुमारी जोधाबाई यहाँ की रहने वाली थी, अकबर बादशाह की वाइफ. सुनाओ आपने जोधाबाई का नाम? बिल्कुल. उस टाउन की रहने वाली थी. अभी आपसे पिंक सिटी देख के आए हो, बिल्कुल. हवा महल, जल महल, इनको सबको बने हुए 286 ईयर्स ओल्ड हो गया, 266 साल. पुराना गाँव है, और जो सामने दिख रहा है वॉच टावर इस टाउन की वॉल है. ये पूरा 12 किलोमीटर मैंडेटरी की क्या चाइना के अंदर बनाया है. सबसे कुछ थे बिल्डिंग को स्टार्ट करने वाले थे मानसिंह जी, जोधाबाई के पति के लगते थे, नेफ्यू ब्रदर. 1590 में वेलकम टू द रॉयल पैलेस. अगर आप खरीदना भी चाहोगे तो
पे आपको नहीं मिलेगा क्योंकि हेरिटेज में आता है। okay. और दूसरा इस गांव का नाम है मैडम जेम सिटी। यहाँ की जो 99 पॉपुलर जनता से भी एक चीज पे डिपेंड करती है, स्टोन की कटिंग पॉलिशिंग। वी डोंट हैव नॉट माइल्स, कोई माइल्स नहीं, लेकिन पूरे वर्ल्ड से आते हैं। Right in front of the main entrance of the palace, and it's so pretty. अंबर पैलेस को यूनेस्को ने वर्ल्ड हेरिटेज साइट डिक्लेयर किया है। ये पैलेस इंस्पायर्ड है मुगल आर्किटेक्चर से, और इस पैलेस के चार मेन पार्ट्स हैं। शीश महल, जो कि बहुत ही सुंदर शीशे से बना महल है, जिसे कहा जाता है कि वो राजा का बेडरूम होता था। दीवाने खास एक्चुअली बना है रॉयल मेंबर्स की मीटिंग के लिए। दीवाने आम बना है नॉर्मल पब्लिक के लिए, जहाँ पे नॉर्मल पब्लिक आती थी, और सुख निवास। शाम होते ही यहाँ पे काफ़ी सुंदर लाइटिंग हो जाती है, लेकिन दिन में विजिट करने का एक अलग ही मज़ा है। अगर आप अंबर पैलेस विजिट करें तो याद रखें, आप अपना व्हीकल ऊपर तक पैलेस तक लेके आ सकते हैं। हमें नहीं पता था, इसलिए हम पैदल आए और हम जीप से नीचे जाएंगे, और वो जीप हमें पार्किंग तक छोड़ेगी, और वहाँ के बाद हम निकले अपने घर वापस हॉस्टल की तरफ। और रास्ते में हमने देखा बहुत सुंदर जल महल, जिसकी लाइटिंग एक्सेप्शनली सुंदर थी। वापस आके हमने करी कुछ शॉपिंग। हवा महल के पास एक बहुत बड़ा मार्केट है, जहाँ से आप खूब सारी शॉपिंग कर सकते हैं, जिसके बारे में और डिटेल में मैं आपको बताऊंगी नेक्स्ट व्लॉग में। सो दिस वाज ऑल अबाउट माय डे 2 इन जयपुर। मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में, टिल देन बाय बाय।